असलोज कैसे हैं आप अल्लाह आपको सेहत और तंदुरुस्ती के साथ रखें और जिंदगी की बेसन की रोटी तो चले शुरू करते हैं सबसे पहले हम साबत धनिया हरी मिर्च और हरा धनिया हर इसमें डालेंगे फिर हम इस में इस में इसमें, इसमें, था इसमें था। नमक डालेंगे हस्बे गाय का थोड़ी सी अजवाइन डालेंगे और दो चम्मच जीरा डालेंगे अब हम इसमें पानी डाल के तो इस आटे को हम भून लेंगे बिल्कुल पतला नहीं करना और बहुत गाढ़ा भी नहीं करना इतना गाढ़ा बैटर तैयार करना है ज्यादा पतला नहीं करना और इससे ज्यादा गाढ़ा नहीं करना अब हम इसको पकाने का तरीका आप खोल पाएंगे ऑयल तो डाल लेंगे। ये देखिए ये इतना गाढ़ा बेसन है इससे ज्यादा पतला नहीं करना और इससे ज्यादा गाढ़ा नहीं करना हम इसको फैला देंगे मजे की रोटी बनती है ये बेसन की आप भी तो भी ट्राई करें ये पेशेंट के लिए ये बहुत अच्छी है बनाने में भी बहुत आसान है अब हम इसके ऊपर भी ऑयल डाल लेंगे अब हम इसको आराम से इसको ऐसे पलट लेंगे ये देखें कितना खूबसूरत गोल्डन कलर आया है अब हम इसको पलट लेते हैं ये देखें व्यूवर्स कितनी जबरदस्त ये रोटी रेड तैयार हुई है इससे आप अपनी मर्ज़ी से पतला भी कर सकते हैं और मोटा भी कर सकते हैं अगर आप पतला बेसन बनाएंगे तो रोटी पतली बनेगी अगर आप गाढ़ा बेसन बनाएंगे तो रोटी मेरी मोटी बनेगी ये शुगर पेशेंट के लिए बहुत अच्छी है डॉक्टर बताते हैं कि बेसन की रोटी खाएं और अनारदाना अदरक लहसुन और पुदीने की चटनी बनाएं इसके साथ बहुत अच्छी लगती है और फ़ायदा भी बहुत ज़्यादा है आप इसको ज़रूर ट्राई करें और इस्तेमाल करें इससे आपको फ़ायदा होगा और बनाने में भी बहुत आसान है और टेस्टी है मिलते हैं एक और नई वीडियो में एक और नई अच्छी रेसिपी के साथ अल्लाह हाफि